क्या विषय। तो कल के ब्लॉग में आपने देखा होगा, हम गए थे टायर लेने, तो लिया नहीं, लेकिन आज इंस्टॉल कर रहे। वाकड़ा का बोलते हो, क्या विषय साला। दुनिया में भुरटे लोगों की कमी नहीं है, स्पेशली इंडिया में। कहाँ पड़ चुरा है गाड़ी का, अभी मेरे को वापस से उड़ाना पड़ेगा, लाना पड़ेगा। काय पूछो अभी मैं ये हैं वल्ले अरे कशाला कशाला कान भाऊ कशाला। हाँ फैंटास्टिक, स्पाइडरमैन इज फैंटास्टिक। जिंदगी सवार लो एक और नहीं मैं कार लो, दुनिया भर में बमलत हिंदू खुद का ही सरकार हो। टैन टैन मैं किसी का सपना हूँ जो आज बिक चुका हो सच। अब ये मेरा सपना है कि सपने सबके सबके सपने बेच कर खाओ। आसमां को छुआ दो, पेट्रोल और बढ़ाओ। घोड़े लग गए। मैं सब पे उड़ता बोलो नमो नमो। लास्ट राइड ऑन अवर टकलू रोड, टकलू रोड नहीं टकलू टायर, लास्ट राइड। सो इट विल बी वेरी पेनफुल वन, इट्स ए गुड लाइट टायर्स आई मिस यू 4 ईयर्स। चाहे 4 साल बाद टायर चेंज कर रखा है, लास्ट ईयर हम कुछ भी नहीं है। उसमें क्या होता है, सरकार 5 साल का है लेकिन हम 4 साल में बदल रहे हैं। अच्छी बात है, वेरी नाइस। अब आज ऐसा ही होना चाहिए, ऐसा ही। आपका क्या मानना है कमेंट में बताओ। ये दादा यार टाइम के मामले में हम एकदम पद्धतशीर है, 10 मिनट पहले ही पहुँच जाते। हाँ प्लान में थोड़ा चेंज होना, तो दोनों डिस्क ब्रेक जो है ना, दोनों उसका पैड डालना है। पीछे का भी टायर चेंज कर ही रहे, तो उसका पीछे का पैड डाल देते दोनों का, और आगे का भी, फ्रंट और बैक दोनों ना। हाँ तो डिस्क पैड फ्रंट ब्रेक ये अपने मिला 420 420 रुपये में। ओके चलो। प्लान में तो और चेंज होना, तो यहाँ पे जो टायर है हमें मिल रहा है कम प्राइस में है। मेरे दोस्त अभी मिले गणपति अप्पा मोरिया, गणपति अप्पा हमारे साथ में। तो यहाँ पे प्राइस 4,200 को मिल रहा। अंकल 4,500 बोले हमारे वाले, अभी 400 रुपये उन्होंने कम किए, लेकिन यहाँ पे 4,200 में मिल रहा। तो देखते हैं। मिश्री लॉल एंड सन्स नाइस, 4,200 को मिल रहे दोनों टायर। वही टायर सेम क्वालिटी है हमारे राइट। ये वाला पीछे का तो है ना पुढचा। दिस इज द बिल। 2550 आणि 1650, 4,200 में अपने दोनों मेरे टायर। मैन्युफैक्चरिंग 2021 का ही है राइट। देखो पूरा टकलू है वन हो चुका है, पूरा टकलू है वन। ये वाला नहीं, बटन टायर डालेंगे, ऑफ रोडिंग के लिए बहुत सही रहेगा, अपने दौड़ के रास्ते के लिए खास। और आगे का जो देखो, आगे का तो चमन हो गया, चमन। रिप बोलते आप बोलेंगे हरा में मानो 2 दिन में पलट गया, लेकिन पैसा का मामला है भाई। 300 रुपये एक्स्ट्रा कम हो रहे, तो एड़ा वेड़ा है क्या है, इसलिए तो अभी ब्रेक पैड भी लेके आए ना, एक्स्ट्रा खर्चा हो गया है। डिस्क पैड तो लाया, लेकिन कंडीशन तो एकदम टाकाटाक है पैड की। मेरे को लगा घिसे विसे होंगे, एक कंडीशन तो सही है पैड की, ज़रूरत नहीं है चेंज करने की। अरे कसलं बारीक दिसते सागते। रेलवे का चक्का लग रहा अभी। ये आया बड़ा वाला टायर को, पंचर तो सीन ही है, पंचर का ऐसा होता है। लगा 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 वह करे। अरे इसकी चड्डी किधर गई? चड्डी अभी चेंज हो रही है इधर। ओके आगे की चड्डी पीछे की चड्डी बिट गई, तो लेट्स रेडी टू फाइट नहीं रे, राइड। हाँ अभी ऑफ रोडिंग का कोई दिक्कत नहीं आएगी अपने को। अभी आपको बता देता मैं आगे का टायर ऐसा क्यों लगा ना, कि ये नक्शे जो है हमेशा इसी तरह का लगे, ताकि जिस में टायर रोटेशन दिला रहता है वो, अभी हिंदी में समझ लो, लेकिन ऐसा लगा। ओके पिछले का टाइम हम 140 वाला लगाने वाले थे, लेकिन अभी साइज़ का क्यों नहीं लगा 140 का, क्योंकि देखो अभी ज़्यादा ओवर साइज़ का लगा है ना, तो एवरेज तो पहले ही घोड़े लग लेते, त्यानंतर अभी ग्रिप भी अच्छी नहीं बिटती। जो कंपनी का साइज़ है वही लगाओ, तो हमने वही लगाया, तो कोई दिक्कत नहीं। सिर्फ बटन लगा, 1-2 किलोमीटर का शायद फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि वो पूरा प्लेन था, और ये अभी भी ग्रिप पिटेगी थोड़ी सी, तो चलता है। चल सेफ्टी इज़ इम्पोर्टेंट। बाय बाय ओल्ड मॉक, आई मीन ओल्ड टायर न्यू टायर जिंदाबाद। अरे गाड़ी किसके काड़ों में आता है। न्यू टायर का फर्स्ट स्टार्टर। चला चला। बिस्किट दिया छोटे बच्चों को, वेरी नाइस फंटास्टिक फीलिंग। अरे चेन लावे 20 रुपये। तो गैस कुट गाइस ऑलमोस्ट
50,000 किलोमीटर के बाद हमने टायर चेंज किए और थोड़ा सा हेवी लग रहा है, हैंडल भी ग्रिप थोड़ा सा, क्योंकि अभी नक्शी है, अभी टकला टायर चलाने की आदत थी तो गाड़ी स्लिप होने का डर था, लेकिन बहुत ज़्यादा सेफ्टी मेरे को फील हो रहा है। और पीछे का ब्रेक थोड़ा नहीं लग रहा, कम लग रहा है अभी चेंज, अब ऑब्वियसली होगा, वो थोड़ा ब्रेक खोला था तो बस इतना ही, थोड़ा सा हार्ड जा रहा है हैंडलिंग, लेकिन कोई नहीं, सेफ्टी भाई फुल गारंटी है, एमआरएफ बोले तो गारंटी है। और मिस्टर लाल सन्स थैंक यू सो मच, फ्री में करा दिया टायर चेंज उन लोग ने, अच्छी नाइस है। अभी भी थी वैसे, अभी देखो एज अ कस्टमर में बोल रहा है, अभी शोरूम वाला अभी कोई वीडियो देखेगा बोले हर में मानस 2 दिन में पलट गया लेकिन नहीं भाई, उधर 200-300 रुपये बच रहे हैं तो उसमें से कुछ और खरीदी हो रही है एज अ स्टूडेंट, और क्या बोलते इसको भाई, 1,20,000 कम होते हैं मतलब, पण नहीं 120 रुपये भी बहुत ज़्यादा लगते हैं हाँ तो अच्छी बात है, तो लेट्स होप यू एंजॉय नाइट, गुड नाइट। अरे थाम अरे आगे कब लोग चालू करना है, अभी भूल गया मैं, जाने का ना अभी कॉलेज को जाने का, कॉलेज को शायद रहा है कि मैं काम को जाने का पापा, EMI भरने का, अभी टायर का पैसा भरा तो सब्सक्राइब कर देना, लाइक ठोक देना, EMI भरने का अपने को है, ओके। ले फिर आ गए, लेकिन क्यों आ गए 1 मिनट पता चलेगा आपको। अरे सॉरी दादा, इसका जो ये है वह उल्टा घूम रहा वापस है, अंदर का खटका टुटका तो पूरा चेंज करना पड़ेगा, देखते हैं। और अभी तो अवेलेबल नहीं इनके पास में पार्ट, कोई 2-3 दिन के बाद आएंगे तब डालेंगे। दिस इज़ आफ्टर फर्स्ट राइड, आप देख सकते हैं टायर की कंडीशन, अरे क्या कंडीशन देखे, पहले तो राइड हुई है, अभी देखेंगे 50-60 हज़ार किलोमीटर 1 मिनट है। क्या आपके टायर भी टकले हो चुके हैं क्या? पाउस में सड़कने के बाद आपके भी बाल साल पड़ते हैं? तो आपको जरूरत है चड्डी बदलने की, ये एक टायर की नहीं, गाड़ी की चड्डी टायर होती है, अपनी चड्डी टायर की माई है। चलो वल्ली थाली चड्डी तो बहुत हो गया मुद्दा, तो आते हैं सीधा मुद्दा पे, नहीं मुद्दे नहीं गुद्दे के लिखते ना मारते हैं ऐसे चमाइला। तो MRF का टायर क्यों डाला हमने, क्योंकि देखो 50,000 किलोमीटर के बाद में चेंज किया आज टायर, MRF का डाला है, कोटा डाल था हाँ, तो MRF का डाल दीजिए, मेरी राय तो है, पर्सनल सजेशन। और एज अ कस्टमर देखो, मैंने 2-3 दुकान झाड़े मारे इधर उधर, अभी वो 100 रुपये कम कर रहे, तो 100 के पत्ती में 108 रुपये पेट्रोल डाल सकते हैं हम, और 108 की पत्ती में टायर डाल सकते हैं। मेरे बाबा पार्ट घेतला ना दूसरा, मग ब्रेक पैड लिया हमने, वो अभी टका है इसके, वो अभी बाद में चेंज करेंगे, उसका देखेंगे बाद में ब्रेक पैड का, अभी फिलहाल सीट कवर डालना है, और 2 दिन खर्चा है, तो EMI जाने तो ॲड बिड आहे तो स्किप ना करू, वॉच टाइम पूर्ण बघा व्हिडिओ, 4-5-15 साईड येतील, ते 1-1 रुपये भेटतील तुम्हाला, राईड देतो ना फ्री, टेन्शन कशाला घेते राईड पण फ्री देतो, चड्डी पण फ्री देतो, टायर का जितना इन्फॉर्मेशन था मैंने दे दिया, और पेरू खाइए, तो हम चले अभी काम को भरना EMI, पेमेंट का आ रहा यूट्यूब पे, लेकिन जरूरी 1,20,000 भी आहे मग ओमकार काय म्हणतोस? काहीच नाही म्हणत, जाऊन कोल्ड्रिंक विषय हो गया, अर्धा ठेवायला लागते, घरी येऊन जायला लागते अर्धा। हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, अभी इधर चौक में रुके हम, चौक में 1 मिनट जरा काहीतरी काम है, तुम्हाला कळलं आता, ये रोटेशनल का होते पण लगा इधर तो सब कुछ क्लोज है, हम ढूंढ रहे थे फूड किधर थे भी, बत्ती, गाड़ी में पेट्रोल लीक है, शरीर में भी पेट्रोल चाहिए ना, ये क्या विषय, स्वीट में से स्वीट खा सकता है मेरे, नहीं बाबा ये भाई हम पहले से ही स्वीट है, और कितना स्वीट खाएगा, बॉडी होता है। गाइस मैंने देखा सारे दुकान बंद थे, A to Z, इधर कस्बे में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है, तो ये वाला चलो था सही है, तो अभी इधर वड़ा पाव पे दिन गुजारने पड़ रहे हैं, अच्छी बात है। इट्स माय लाइफ इज हैप्पी, ओ आले का तुम्ही, ओके, स्वीट ड्रीम्स, गुड नाइट फ्रेंड्स, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस व्लॉग, ना लवली व्लॉग, रेकम टेकड़ा व्लॉग मोटो तो थैंक यू सो मच बोला। तो इसके बाद मैं एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ मैं, फैंटास्टिकली, कि नाइट्रोजन अगर डालते हैं टायर में तो टायर की लाइफ भी ज़्यादा रहती है, और नाइट्रोजन से टायर ठंडा भी रहता है, तो ज़्यादा मतलब गर्म नहीं होता है, गर्म नहीं होता ठंडा रहता है, अरे क्या ही वो तो एक ही विषय हो गया घुमा फिरा के। तो अभी मिलते हैं बाद में कल के वीडियो में, कल तो मैं नल्ला बैठने वाला हूँ, कल हमें छुट्टी, ओ टायर सेफ्टी नेक्स्ट शोरूम, गुड नाइट, आई विल बाय यू टुमारो, and I will no I am BMW plan oh God's plan है, BMW लूँगा, नहीं तो अपनी है मस्टैंग तो पहले प्रायोरिटी, लेकिन बजट रहेंगे तो कम BMW लेंगे,
भाई मानते तू पेट्रोल नहीं टाके BMW घ्यायला चाललाय, लेंगे लेंगे, हेलीकॉप्टर भी लेंगे, विमान विमान सब लेंगे। तो अभी घर पे जाके पहला नींद लेते हैं, ओके नींद बहुत इंपॉर्टेंट है। अरे